ये बताइए सर, क्या नाम है आपका? मोहम्मद मुर्शिद अकरम। मोहम्मद मुर्शिद आलम। अकरम। अकरम अकरम। आप कहाँ से? झारखंड झारखंड से। झारखंड से आप भी मतलब वीडियो देख के आए हमारी। और आपने भी देखा होगा कि पेशेंट से पेशेंट भी आ रहे हैं कि जो माँ आई है तो अपने बेटे को लेकर आई है, कोई अपने मतलब देवर को लेकर आ रहे हैं, तो ऐसे पेशेंट आते हैं। अच्छा ये बताइए, ये आपके इस घुटने में कब से दर्द है? सर 1 साल हो रहा है। 1 साल हो गया, इससे चला नहीं जाता? नहीं चला जा इसके बाद में फिर इसमें आ गया है। जी। कमर में कब से? कमर में भी उतनी ही 1 साल से। 1 डेढ़ साल से। पहले हमको यहाँ पे 1-2 साल से मतलब बीच में कमर के पास लगता था कुछ फंसा हुआ है। अब वो हम ट्रीटमेंट कई जगह दिखलाए उखलाए तो उससे पूरे कमर में दर्द बढ़ गया। अब वो जो फंसा हुआ तो पता नहीं चल रहा। वो ट्रीटमेंट लेने से और दर्द बढ़ रहा आपको? दर्द बढ़ नहीं रहा, मतलब पूरे में फैल गया कोई कमर। फायदा नहीं हुआ और ज्यादा दर्द। जी वो पूरे में फैल गया आपका? जी। एक जगह पहले लगता था फंसा हुआ है, वो चीज हट गया फंसा हुआ। सारे में फैल गया। अब पूरे में दर्द होता, अब खड़ा नहीं हो पाते हम। खड़े नहीं हो पाते। ये आता गर्दन के पीछे वगैरह? नहीं, दर्द पीछे गर्दन में नहीं है। शोल्डरों में? शोल्डर कोई सुन्न होता हो? नहीं, इस टाइप से तो नहीं। शोल्डर में हाथ में कंधा उंधा में सिर्फ इतना से इतना दर्द होता है कभी होता है, कभी। यही तो मैं पूछ रहा हूँ, ये होता है आपको? हाँ, ये आ जाता है शोल्डर में। देखिए मैं आपसे वादा कर रहा हूँ, कभी कभी यहाँ पे इस साइड में। हाँ वो कोई बात नहीं, शोल्डर के पीछे वो कोई बात नहीं। मैं आपसे वादा कर रहा हूँ कि ये न तो इनके घुटनों में दर्द रहेगा, न इनके कमर में दर्द रहेगा, ना इनके शोल्डर में दर्द रहेगा। ये बिल्कुल ठीक होंगी और धीरे धीरे इनका मोटापा कम हो जाएगा। इनका कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है, हाँ इनका कोलेस्ट्रॉल भी हम ही कम करेंगे, इनका पेट भी हम ठीक करेंगे, उनके जो भी जॉइंट पेन है सारा हम ठीक करेंगे। और इनकी स्वेलिंग भी आती है, ये स्वेलिंग भी आती है, पूरी इनकी हड्डियों में दर्द है सारी, ये हड्डियों में दर्द है सारी। बोल रहे थे हड्डी भी तो थोड़ा टेढ़ा जैसा। हाँ ये सब हम ठीक इस करेंगे। पैर का टेढ़ा हो रहा है थोड़ा, आप देख टेढ़ा रहे हो रहा हैं। है, हम करेंगे। और बहुत सोलेंगे है तुम्हारे पैरों में, हम ठीक करेंगे, टेंशन नहीं। अभी कोई स्टिक विस्टिक से तो नहीं चल रही है पकड़ने? नहीं, ये तो मेरे को भी 4-5 दिन। ऐसे चल लेती हूँ? हाँ, वैसे मैं बहुत काम करती हूँ। अच्छा, और ये दर्द कैसे हुआ तुम्हारा? ये वाला ये 10-20 बार करनी है। 1-2 दिन दर्द होगा करने से, लेकिन जब तीसरा चौथा दिन आएगा तो नॉर्मल हो जाएगा। तो तुम तो कह रही मैं ठीक हूँ। अरे लेटी के काम करके लेटी हुई है, चार दफा घुमा देने मुझे। ये कमर में दर्द कब से आया तुम्हें? कमर में दर्द अभी हुआ है 1 हफ्ते से। नहीं, 1 हफ्ते में घुटने थोड़ी खराब हो जाएंगे। तो 4 साल हो गई है। हाँ तो जो कहा 4 साल हो गई, 1 हफ्ते में पहुंच गई। 1 हफ्ते से चला नहीं जा रहा है। 1 हफ्ते से कमर में दर्द हो गया, 1 हफ्ते से चला नहीं जा रहा, घुटनों में 4 साल हो गए। ठीक है, ठीक है, आप ठीक हो जाएंगी।